हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ये मैंने कुछ मंगाया है, तो अभी आपको पता चल जाएगा कि ये क्या है। तो आवाज़ आ रही है एसी की, एक सेकंड रुको, एसी बंद कर देता हूँ, एक सेकंड। हाँ, तो अब ठीक है। तो ये लेके आया हूँ मैं मेरे व्लॉगिंग के लिए, तो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्सिंग फ्लिपकार्ट से मंगाया मैंने ये। ओह, ग्लू गम लगा के रखी है इसमें, मतलब पैकेट पैक करने में ग्लू गम लगी हुई है। अभी खोल रहे हैं, रुको। ये देखो, समझ ही गए होगे आप कि ये क्या है। ये है एक बहुत ही अच्छी सेल्फी स्टिक, जिससे मैं बनाऊंगा व्लॉग। तो मैंने दूसरी चीज़ें भी देखी थी, तो वो मेरे को मतलब वो मेरे बजट में नहीं थी। मेरे बजट में यही थी, मतलब मेरे पास ऐसे तो बजट में से तो मैं लेके आ सकता था वो वाली, पर मेरे को यही अच्छी लगी, पसंद आई, तो मैंने यही ले ली। तो ये कुछ इस तरीके से। तो अभी हम इसको करते हैं टाइट। एक सेकंड रुको, यहाँ से टाइट होगा ये, ठीक है ना। तो ये देखो, ये इसमें से निकली है, और इसके साथ निकला है, एक सेकंड रुको। एक तो ये इसका पेपर है, जिसकी हमको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वी आर इंडियंस, अपने आप ही समझ जाते हैं कि इसको कैसे सेटअप करना है। तो एक और है कुछ इसके अंदर, ये है, ये भी बताने के लिए ये है कि इसको कैसे सेटअप करना है, तो ये भी नहीं चाहिए हमको। तो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। तो अभी हमको, हाँ, तो अभी हमको यही मिली है इसके अंदर। तो अभी इसको ऐसे ऐसे करते हैं, यहाँ से टाइट, मैंने आपको बता ही दिया था। तो यहाँ से इसको करते हैं ओपन करते हैं इसको। फिर वरना वीडियो कैसे बनेगा भाई, ओपन तो करना ही पड़ेगा ना। ओपन कैसे होगा, कुछ इस तरीके से हो जाएगा ये ओपन। एक सेकंड रुको, इससे हट देते हैं। तो ये इस तरीके से हो जाता है ओपन। तो इसको खींचना हो तो यहाँ से खींच सकते हैं, जैसे भी आप सेटअप, जितना आपका फ़ोन है उतना आप सेटअप कर सकते हैं इसके अंदर। ये इतना खुलता है, S25 अल्ट्रा भी आ सकता है इसमें तो, पर अपना वाला वो नहीं है। तो ये यहाँ से होता है ऊपर, ऐसे नहीं होता है, एक सेकंड रुको। तो ये यहाँ से होता है ऐसे ऊपर, हाँ ऐसे ही। और यहाँ पे ये एक बटन दे रखा है इसका, जो कि रिमोट कंट्रोल है। हाँ, ये रिमोट कंट्रोल है ये। हाँ, ये देखो इसका रिमोट है ये। तो ये दबाएंगे अगर, तो अपने आप ही फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। कनेक्ट होता है शायद, वो तो अभी मेरे को पता नहीं है। तो ये देखो, ये कुछ इस तरीके से है। तो इतनी लंबी है ये, देखो इतनी हो सकती है हाईएस्ट। और अपन इसको कैसे भी कर सकते हैं, ऐसे घुमा सकते हैं, ऐसे रख सकते हैं, ऐसे घुमा सकते हैं, ऐसे भी घुमा सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। तो ये तो इसको भी कर देते हैं नीचे। हाँ, तो एक और इसमें खास चीज़ है कि अभी मैंने स्टैंड कैसे बनाया दिखाता हूँ। अभी रुको, आपको एक सेकंड रुको, अभी मैं आपको बताता हूँ स्टैंड कैसे बनाया हुआ है। ये देखो, ये रखे हुए हैं पिल्लोस, इसके ऊपर मैंने ये रख दिया है मेरा फ़ोन। पीछे फ़ोन के पीछे वो रिंग टाइप का है, तो उसके थ्रू ये पड़ा है फ़ोन, अभी खड़ा है मतलब। तो अब दिक्कत मेरे को ये नहीं आने वाली है, क्योंकि अब नीचे इसमें दे रखा है एक स्टैंड भी, जिसको मैं ऐसे रख सकता हूँ, ऐसे, रुको बताता हूँ, ऐसे रख सकता हूँ कहीं पे भी, और वीडियो शूट कर सकता हूँ। जैसे कि अभी मैं आपको बताता हूँ कैसे। एक सेकंड रुकना गाइस, अभी बताता हूँ मैं आपको कैसे। तो अभी देखो कितना अच्छा व्यू आ रहा है, मतलब एकदम स्ट्रेट, एकदम स्टेबल है, बहुत ही अच्छा है ये, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। तो देख ही सकते हो आप। तो अभी मैं इसे आपको ब्लॉगिंग की तरह ऐसे खोल के बताता हूँ, ठीक है। देखो, अभी मैंने इसको लगा लिया है, और अब इसको करते हैं अपन ऊपर। रुको एक सेकंड,
इसको हम करते हैं अभी, बहुत टाइट है ना ये, क्योंकि अभी नया ही आया है। रुको अभी इसको अपन करते हैं ऊपर, 1 सेकेंड। ये कुछ हाईएस्ट इतना ही हो सकता है, हाँ ठीक है। तो ये देखो कुछ ऐसा आ रहा है यहाँ से लुक, सही है ना बेटा? تكنولوجيا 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 عشدنها تكنولوجيا عشدنها تكنولوجيا تكنولوجيا और अगर बैक कैमरा होगा तो मैं, 1 सेकंड रुको, बैक कैमरा लगा के बताता हूँ। तो बैक कैमरा होगा तो मैं इसको ऐसे भी रख सकता हूँ, तो बहुत ही सही है ये देखो। तो देखो बैक कैमरे से कुछ ऐसा व्यू आ रहा है। तो बस इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, भाई को फुल सपोर्ट करें। मिलते हैं गाइस जल्दी की नेक्स्ट व्लॉग में, बहुत ही अच्छा व्लॉग बनाऊंगा मैं। ये तो व्लॉग नहीं था, अनबॉक्सिंग थी। तो मिलते हैं गाइस जल्दी के नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर ये आपको पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, भाई को फुल सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। तो गुड बाय। 1 सेकेंड, सेट ही नहीं हो रही, ये टूटी तो देखो गाइस, रिमोट से लगाती ये हो गया है चालू। देखो ये रिमोट है, चालू हो गया। अब वापस दबा देते हैं इसको।